खांसी, इसके लक्षण तथा घरेलू उपचार। खांसी को आयुर्वेद में कास कहती हैं। ये स्वयं में कोई बीमारी नहीं है, बल्कि दूसरे रोगों के लक्षणों के फलस्वरूप है। सर्दी, निमोनिया, तपेदिक, दमा, अस्थमा तथा जिगर की खराबी के कारण खांसी पैदा होती है। ये वायु नली में जलन, अधिक कफ के बनने, धुआं धूल के कारण तथा स्नायुओं की गड़बड़ी से होती है। ये गले तथा फेफड़ों के विकार से उत्पन्न होती है। सूखी खांसी में कफ नहीं निकलता है, रोगी की छाती जकड़ जाती है, लेकिन तर खांसी में कफ आता है। जो खांसी अचानक दौरे के रूप में उठती है वह काली खांसी है। इसमें बेचैनी हो जाती है तथा खांसते खांसते छाती में दर्द होने लगता है। खांसी के संबंध में एक लोकोक्ति प्रचलित है, लड़ाई की जड़ हंसी और रोगों की जड़ है खांसी। खांसी का घरेलू उपचार। नंबर 1, 3-4 मुनक्के लेकर उसके बीज निकाल लें और तवे पर भून लें। फिर उसमें काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर खाएं। इससे खांसी में आराम मिलता है। नंबर 2, 4-5 काली मिर्च, 1 चम्मच अदरक का गूदा, तुलसी के 4-5 पत्ते तथा 2 लौंग, इन सबको 1 कप पानी में उबालकर काढ़ा बना लें और उसमें थोड़ी सी मिश्री डालकर सुबह शाम पिएं। इससे खांसी में जल्दी ही फर्क पड़ जाता है। नंबर 3, 1 चम्मच अदरक के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर चाटें। ये खांसी की पुरानी तथा प्रसिद्ध घरेलू दवा है। नंबर 4, सूखी खांसी को दूर करने के लिए पान के पत्तों पर 2 चुटकी अजवाइन रखकर पान को चबाएं तथा रस धीरे धीरे कंठ के नीचे उतारते रहें। इससे सूखी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 5, काली मिर्च का चूर्ण 1 चुटकी, पीसी हुई मिश्री आधा चम्मच, इन दोनों को मिलाकर आधा चम्मच देसी घी के साथ सेवन करें। ये खांसी में बहुत उपयोगी है। नंबर 6, कफ वाली खांसी के लिए आधा चम्मच इलायची का चूर्ण तथा आधा चम्मच सौंठ का चूर्ण लेकर शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटें। इससे खांसी में राहत मिलती है। नंबर 7, आधा चम्मच हल्दी को शहद में मिलाकर सेवन करें। हर प्रकार की खांसी को दूर करने वाली ये अद्भुत औषधि है। नंबर 8, पीसी हुई काली मिर्च को देसी घी के साथ लेने से सूखी खांसी चली जाती है। नंबर 9, 2 लौंग और 2 चुटकी सूखे अनार के छिलके का पीसा चूर्ण, दोनों को मिलाकर शहद के साथ सेवन करें। खांसी से शीघ्र ही राहत मिलेगी। नंबर 10, 1 चुटकी फिटकरी का चूर्ण फाँककर ऊपर से गर्म पानी पीना खांसी में उपयोगी है। नंबर 11, तुलसी के पत्तों और काली मिर्च मिली चाय पीने से खांसी तथा जुकाम दोनों दूर हो जाते हैं। नंबर 12, 4 काली मिर्च का चूर्ण, 2 चुटकी सौंठ और 2 लौंग का चूर्ण शहद में मिलाकर सेवन करें। खांसी में उपयोगी है। नंबर 13, बार बार खांसी उठने पर छोटी इलायची या लौंग चूसने से काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 14, ग्वार पाठे का रस आधा चम्मच, चुटकी भर पीसी हुई काली मिर्च और चौथा चम्मच पीसी हुई सौंठ, तीनों को शहद में मिलाकर चाटें। खांसी में आराम मिलता है। नंबर 15, 100 ग्राम पानी में थोड़े से मोलसीरी के फूल भिगो दें। सुबह के समय उबालकर इसे पी जाएं। ये सूखी खांसी के लिए रामबाण दवा है। नंबर 16, सरसों के तेल में 2 कुटी लहसुन डालकर इसे पका लें। इस तेल को छाती पर मलें। इससे छाती में जमा कफ बाहर आ जाता है।
नंबर 17, मक्का के भुट्टे को जलाकर उसकी राख पीस लें, इसमें थोड़ा सेंधा नमक मिला लें, फिर इसमें से आधा चम्मच चूर्ण गर्म पानी के साथ सेवन करें, खांसी से शीघ्र राहत मिलेगी। नंबर 18, इलायची, काली मिर्च, बबूल का गोंद तथा मिश्री, चारों को बराबर की मात्रा में लेकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में से आधा चम्मच चूर्ण सुबह शाम गर्म पानी के साथ लें, यह खांसी से शीघ्र ही राहत देता है। नंबर 19, तुलसी के पत्तों का आधा चम्मच चूर्ण शहद के साथ चाटें, खांसी में उपयोगी है। नंबर 20, एक इलायची के दाने पीस लें, इसमें आधा चम्मच सौंठ का चूर्ण मिला लें, दोनों को शहद के साथ सेवन करने से खांसी से राहत मिलती है। नंबर 21, सौंठ, काली मिर्च और पिपली, तीनों को सम भाग में लेकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में से आधा चम्मच चूर्ण दिन में 3-4 बार गर्म दूध के साथ सेवन करें, खांसी में बहुत उपयोगी है। नंबर 22, केले के पत्तों को जलाकर उसकी राख पीसकर एक शीशी में रख लें, इसमें से 2 चुटकी सुबह शाम शहद के साथ सेवन करने से खांसी में शीघ्र ही लाभ होता है। नंबर 23, काली मिर्च और मुलेठी लेकर पीस लें, फिर इसे गुड़ में मिलाकर मटर के बराबर की गोलियां बना लें, 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को पानी के साथ सेवन करें, खांसी से राहत देता है। नंबर 24, छोटी इलायची के दाने तवे पर भूनकर चूर्ण बना लें, इस चूर्ण में देसी घी या शहद मिलाकर सुबह शाम सेवन करें, खांसी में बहुत उपयोगी है। नंबर 25, छाती पर जल्दी कफ जम जाए तो आधा चम्मच तुलसी के पत्तों का रस गर्म पानी के साथ सुबह शाम सेवन करें, इससे काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 26, 4-5 दाने काली मिर्च, आधा चम्मच सौंठ तथा 4 लौंग का चूर्ण, तीनों को शहद के साथ सेवन करें, खांसी में लाभकारी है। नंबर 27, पुरानी खांसी में मुलेठी को मुंह में रखकर चूसें, राहत मिलेगी। नंबर 28, मुलेठी 5 ग्राम, काली मिर्च 5 ग्राम, सौंठ 5 ग्राम, एक छोटी गांठ अदरक, इन सबको 1 कप पानी में उबाल लें, फिर इनका काढ़ा बनाकर सुबह शाम सेवन करें, खांसी में बहुत ही उपयोगी है। नंबर 29, सुहागे को तवे पर फुला लें, फिर उसे पीसकर चूर्ण बना लें, इसमें से 1 चुटकी चूर्ण लेकर शहद के साथ सुबह शाम सेवन करें, खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। नंबर 30, बादाम गिरी 5, काली मिर्च के 20 दाने, लौंग 4 और सौंठ आधा चम्मच, इन सब को लेकर काढ़ा बनाकर सेवन करने से खांसी में बहुत ही फर्क पड़ता है। नंबर 31, 50 ग्राम सिरस के बीज पीसकर पानी में उबालकर काढ़े के रूप में सेवन करें, अति लाभकारी है। नंबर 32, कत्था, गोंद, बबूल तथा मुलेठी, इन चारों को कूट पीसकर चूर्ण बना लें, इनमें से आधा चम्मच चूर्ण शहद के साथ सेवन करें, खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। नंबर 33, तुलसी के बीजों को 2-2 चुटकी चूर्ण सुबह शाम शहद के साथ सेवन करें, खांसी के लिए काफ़ी फायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो हमारे चैनल सफ़र को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें तथा साथ में ही बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी नई वीडियो का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, इसके लिए हमें नीचे कमेंट करके बताएं ताकि हम आपको आपकी रुचि के विषय के बारे में और जानकारी दे सकें। फिर मिलेंगे एक और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद। सदा खुश रहें। लिव हैप्पी एंड हेल्दी लाइफ। थैंक यू।